आपको लगता है बजीज सिर्फ एक क्यूट सा बर्ड है, तो तैयार हो जाओ, इसमें एक सुपर हीरो लेवल टैलेंट छुपा होता है। ये छोटा सा बर्ड दुनिया के स्मार्टेस्ट पेट बर्ड में काउंट होता है और इसकी स्किल सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। बजीज का हार्ट बीट 300 से 600 पर मिनट होता है, यानी इतना फास्ट कि कैमरा भी कंफ्यूज हो जाए। बजीज अपने ओनर का फेस, वॉइस, टोन और रूटीन याद रख लेता है, इसलिए वो अपने पर्सन को बाकी लोगों से अलग पहचान लेता है। हम सिर्फ 3 कलर देख सकते हैं, लेकिन बजीज यूवी लाइट भी देख लेता है, यानी वो ऐसे रंग देख रहा होता है जो हम ह्यूमंस को कभी नजर ही नहीं आते। बजीज अपना बैलेंस इतना परफेक्ट बना लेता है कि एक पतली सी स्टिक पर भी फुल स्पीड में लैंड कर सकता है। उनके विंग्स का कंट्रोल टॉप लेवल होता है। छोटा सा बट पर फुल साइंटिस्ट लेवल एबिलिटीज। अगर बजीज से प्यार है तो कमेंट में लिखो बजीज।